Welcome to all of you. Hope you all are fine and doing well. Today's our topic is second hard sound that is S2. ठीक है, तो इससे पिछली वीडियो में S1 के बारे में करवा चुका हूँ. बिल्कुल वही पॉइंट्स होंगे जो S1 से रिलेटेड होंगे. जेनेसिस कैसे होती है, ठीक है, उसके बाद स्प्लिटिंग कैसे होती है, फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग क्या है और पैथोलॉजिकल स्प्लिटिंग क्या है, ठीक है. तो एक एवरी मेडिकल स्टूडेंट्स नो व्हाट इज S2, ठीक है. तो मैं नहीं चाहता कि आप एवरी मेडिकल स्टूडेंट की तरह हो. आपको एक अच्छा डॉक्टर बनना है तो आपको सिर्फ एक लाइन ही पता होना चाहिए S2 के बारे में, एक डिटेल समरी पता होना चाहिए कि व्हाट इज S2. So every medical students know that S2 produced during the closure of the pulmonary and aortic vein. Every medical students know about this. लेकिन इसके पीछे कहानी क्या है वो कोई नहीं जानता, ठीक है. लेट मी ड्रॉ अ डायग्राम दैट इज लेफ्ट हार्ट, ठीक है. लेफ्ट चैम्बर में बनाऊंगा. पिछली वीडियो में मैंने लेफ्ट ही बनाया तो मुझे कोई जरूरत नहीं है कि मैं राइट की तरफ जाऊं और आपको मिंगल कर दूं कि भाई इसने लेफ्ट की बात की थी, अब ये राइट की कर रहा है. तो ये मैंने लेफ्ट चैम्बर बना दिया, ठीक है. दिस इज योर आर्टरिया एंड दिस इज योर वेंट्रिकल एंड दिस इज योर aorta. ये है मेट्रल वेल जो कि क्लोज हो चुकी है, इसकी कहानी खत्म है. अब हमारी बारी है एरोटिक वेल की, ये जो है, ठीक है. होता क्या है कि मैंने कल भी बताया कि S1 जो है वो प्रोड्यूस ड्यूरिंग बिगिनिंग ऑफ द सिस्टोलेशन, ठीक है. एंड S2 जो है कब होता है, एट द एंड ऑफ सिस्टोलेशन. अब अरोटा में सिंपल सी बात यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, अरोटा में ऑल द टाइम 80 मिलीमीटर ऑफ एजी प्रेशर रहता है, इससे फॉल नहीं होता, राइज हो जाता है, 120 तक जाता है. इसके बरक्स वेंट्रिकल में क्या होता है, वेंट्रिकल्स में ये होता है कि जब आर्टरिया फिलिंग कर देता है तो यहाँ पर प्रेशर राइज होना शुरू हो जाता है. जैसे ही 81 पहुंचता है तो दैट इज द हायर प्रेशर इन वेंट्रिकल्स देन द अरोटा. तो ये जो वेव्स हैं ये ओपन हो जाती हैं, ये अरोटिक वेव है, ठीक है ना. तो मैंने पहले भी पिछली वीडियो में बताया कि ओपनिंग ऑफ द वेव्स कैन नॉट प्रोड्यूस एनी साउंड, ठीक है. एक बिल्कुल सिंपल सी मैंने एग्जांपल दी थी कि अगर आप अपने हाथों को क्लैप करते हो ना तो साउंड सुनाई देता है. इसी तरह वेव्स की कहानी है, जब वो क्लैप होती हैं आपस में तो साउंड प्रोड्यूस होता है. जैसे वो क्लैपिंग वाले हाथ जो है मेरे, जब मैं उनको फाल अपार्ट करूंगा तो कोई साउंड सुनाई नहीं देगा, ठीक है. करके देख लो अगर मुझ पर नहीं यकीन. सो 79 से सॉरी 81 जब होगा तो होगा क्या कि वेव ओपन हो जाएंगी, ये ब्लड जो है वो पुश करेगा, इजेक्शन, रैपिड इजेक्शन फेज इसको हम कहते हैं. जब रैपिड इजेक्शन होगा तो जारी बात है यहाँ पर वॉल्यूम जो वो कम होना शुरू हो जाएगा. जब वॉल्यूम कम होना शुरू हो जाएगा दैट मींस कि वो जो 120 तक ये प्रेशर जाता है वेंट्रिकल में भी और अरोटा में भी. उसके बाद क्या होता है कि वॉल्यूम, जारी बात है कि अरोटा में पुश हो गया, सिस्टमिक सर्कुलेशन में चला गया, तो जो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड है वो यहाँ पर कम हो जाता है. दैट मींस कि यहाँ पर जो एक प्रेशर था वो भी कम हो रहा है. 120 से जैसे ही नीचे आता है 80 तक आता है और जैसे ही 79 तक आता है तो मैंने पहले ही बताया कि अरोटा में 80 मिलीमीटर ऑफ एजी प्रेशर रहता है, ठीक है. तो दैट मींस का यहाँ पर प्रेशर हाई है, यहाँ पर 79 हो गया है. तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो ब्लड होता है वो एक फोर्स क्रिएट करता है, ठीक है. ये हमारी एरोटिक वेव्स है. जब वो फोर्स क्रिएट करता है यहाँ पर ब्लड आकर लगता है फॉर एग्जाम्पल फोर्सफुली, तो होता क्या है कि ये वेव्स क्लोज्ड हो जाती हैं. जब क्लोज होती हैं तो हमें S2 साउंड सुनने को मिलता है. एक ये फैक्टर हो गया कि S2 साउंड किस पर डिपेंड करता है, तो वो क्लियर ऑफ द एरोटिक एंड पल्मोनरी वेव पर डिपेंड करता है. एक डिपेंड करता है डिपेंड ऑन द रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो. हमें पता है कि हमारी सिस्टमिक सर्कुलेशन में आप सबको पता होगा कि एक सिस्टमिक हाइपरटेंशन की 2 टाइप्स हैं, ठीक है ना. एक सिस्टमिक हाइपरटेंशन होता है और एक पल्मोनरी हाइपरटेंशन होता है. अगर तो रेजिस्टेंस पल्मोनरी सिस्टम में ज्यादा है तो उसको हम पल्मोनरी हाइपरटेंशन कहते हैं, और अगर सिस्टमिक हाइपरटेंशन सॉरी सिस्टमिक रेजिस्टेंस ज्यादा है तो हम उसको सिस्टमिक हाइपरटेंशन कहते हैं. अब अरोटा की जारी बात है हमारे सिस्टम को अप्रोच कर रहा है तो दैट इज, अगर वहां पर रेजिस्टेंस है तो हम उसको सिस्टमिक हाइपरटेंशन कहेंगे. तो हम इन दो चीजों को मद्देनजर रखते हुए हम पेशेंट को ट्रीट करते हैं, आया कि उसको पल्मोनरी हाइपरटेंशन है या उसको सिस्टेमिक हाइपरटेंशन है, ठीक है. पल्मोनरी हाइपरटेंशन में बी ड्यू टू ऑफ एनी सीओपीडी और ऑब्स्ट्रक्टिव आप कह सकते हो रिस्ट्रिक्टिव पल्मोनरी डिजीज वगैरह, इन सब की वजह से भी हो सकता है. अंडरलाइंग काज सेकेंडरी टू द अंडरलाइंग काज ऑफ द लंग्स डिजीज होता है, ठीक है ना, पल्मोनरी हाइपरटेंशन. लेकिन हमारा टॉपिक वो नहीं है, टॉपिक की तरफ वापस आ जाओ. तो जो दूसरी डिपेंडेंस है वही है कि डिपेंड ऑन द रेजिस्टेंस टू फॉरवर्ड फ्लो, डिपेंड्स ऑन रेजिस्टेंस टू फॉरवर्ड फ्लो. वो कहना क्या चाह रहा है, वो कहना ये चाह रहा है कि फॉर एग्जांपल अगर अरोटा में रेजिस्टेंस ज्यादा होगी, जारी बात है ये अरोटा है, ये हमारी वेव्स ओपन है, यहाँ पर ब्लड रेजिस्टेंस ज्यादा होगी तो क्या होगा कि यहाँ पर ब्लड जो है वो एक फोर्स क्रिएट करेगा, तो यहाँ पर जो वेव जो है वो जल्दी क्लोज हो जाएंगी, ठीक है. एज कंपेयर टू अगर हम पल्मोनरी एरिया की बात करें जो कि राइट चैम्बर है उसकी बात करें, वहां पर क्या होता है कि एक तो एक पल्मोनरी और राइट चैम्बर में जो एक डिस्टेंस होता है वो बहुत कम होता है, तो वहां पर इतनी रेजिस्टेंस नहीं चाहिए होती, ठीक है. तो जब वहां पर रेजिस्टेंस कम होगी तो दैट मींस के वहां पर एबी वेव जो वेव्स हैं, सॉरी एबी कह रहा हूं, जो कि सेमी ल्यूनर वेव्स जो है वो लेट क्लोज होगी. तो यहाँ पर 2 पॉइंट्स लिख देता हूं कि अगर रेजिस्टेंस ज्यादा हुई तो आपकी जो वेव जो है वो अर्ली क्लोज्ड होंगी, ठीक है. उसके बाद अगर रेजिस्टेंस
कम है तो डेट मीन्स कि आपकी जो वेव है वो लेट क्लोज होंगी, ठीक है। जिस तरह S1 के 2 कंपोनेंट थे, इसी तरह S2 के 2 कंपोनेंट है डेट आर A2 प्लस P2। अब A2 जो है बेसिकली अगर हम देखें तो सबसे पहले तो मुझे एक आपको बात बतानी वो ये है कि जिस तरह मैंने पिछली वीडियो में बताया कि वाइब्रेशंस क्रिएट होती हैं, आपको सिर्फ इतना नहीं पता होना चाहिए कि वेव्स क्लोज होती हैं तो आवाज आती है, नहीं ऐसा नहीं होता। रेजिस्टेंस पहली बात ये कि ऊपर मैंने बताया कि एक तो वेंट्रिकुलर प्रेशर की वजह से डिपेंड करती है कोलोयर ऑफ द सेमिलुनर वेव्स, दूसरी डिपेंडेंस ऑन द रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो, ठीक है। ये दोनों चीजें क्या करती हैं मिलकर काज रिवर्सल ऑफ द ब्लड इन मेजर वेसल्स लाइक ओरोटा हो गया और पल्मोनरी ट्रंक वगैरह हो गया, ठीक है। बात चूंकि S2 की हो रही तो हम ओरोटा और पल्मोनरी ट्रंक ही करेंगे। दैट विल लीड्स टू काज वाइब्रेशन ऑफ द हार्ट, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि ये जो ऊपर दो फैक्टर बताए हैं मैंने, ये क्या करते हैं काजेज रिवर्सल ऑफ ब्लड इन मेजर वेसल्स। ये क्या करते हैं दैट विल लीड्स टू काज वाइब्रेशंस ऑफ हार्ट ड्यू टू ब्लड। जारी बात है ब्लड जो है वो मेजर आर्टरीज में जा रहा है तो वो एक वाइब्रेशंस काज करेंगे और ये जो वाइब्रेशन जो है ये हमें फिर देती हैं S2 साउंड। एक अच्छे मेडिकल स्टूडेंट के लिए ये जानना जरूरी है कि आखिर में S2 साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है। जब आप इतनी से बात बता दोगे ना, फॉर एग्जांपल अगर NRE स्टेप 2 के स्टेशन पर एक मेडिसिन का डॉक्टर पूछेगा आपसे क्वेश्चन कि बताओ भाई S2 कैसे प्रोड्यूस होता है, तो आपने एक मेडिकल स्टूडेंट की हैसियत से नहीं जवाब देना, आपने एक डॉक्टर की हैसियत से जवाब देना है। तो दैट इज द पॉइंट कि सिर्फ ये तो सबको पता है ना कि कोलोयर ऑफ द पल्मोनरी एंड एरोटिक वेव की वजह से S2 प्रोड्यूस होता है, ये सब लोग जानते हैं। लेकिन बिहाइंड द स्टोरी अगर आप जानते हो तो वेल एंड गुड, क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में देखा है कि एक मेरा सीनियर था, उसने जब एग्जाम दिया NRE2 का तो उसने सिर्फ एक छोटी सी डिटेल बताई थी और वो एग्जामिनर जो प्रोफेसर था वो इतना खुश हो गया था उससे कि उसने फर्दर क्वेश्चन ही नहीं किए उसने उसको उस सेशन से पास कर दिया। तो इस वजह से आपको इनफ इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए ताकि आपका जो प्रोफेसर है वो आपसे खुश हो जाए, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो जैसे मैंने बताया कि S2 जो है वो कंसिस्ट करता है दो साउंड्स पर, A2 पर भी करता है और P2 पर भी करता है। अगर हम कंपेयर करें S1 और S2 को तो पिछली वीडियो में भी मैं कंपेयर कर चुका हूं कि लॉन्ग ड्यूरेशन किसकी होती है, ठीक है। यहाँ पर S1 लिख देता हूँ, यहाँ पर S2 जो लॉन्ग ड्यूरेशन होती है वो S1 की होती है और लो ड्यूरेशन होती है उसकी S2 की होती है। ड्यूरेशन क्या थी 1.5 सेकंड थी, इसकी क्या थी 0.11 इसकी सॉरी 0.15 सेकंड थी, ठीक है। और ये 0.11 सेकंड इसकी लो पिच होती है, ठीक है, और इसकी हाई पिच होती है। मैं एक बहुत अच्छी सी एग्जांपल दी थी इसके बारे में, एक लड़का लड़की को प्रपोज करता है विल यू मैरी मी, लो पिच एंड लॉन्ग ड्यूरेशन। और अगर लड़की अगर एक्साइटेड हुई तो यस कहेगी, वो भी ऊंची आवाज में कहेगी, और अगर गुस्से में भी हुई तो उसने लो पिच में एक ही आवाज में सॉरी हाई पिच में एक ही वर्ड में उसका खात्मा कर देना, दैट इज नो। तो अब बढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर, तो नेक्स्ट पॉइंट पर। अब सेमिलुनर वेव जो है आर टॉट, जो पिच क्यों हाई होती है इनकी, ठीक है। पिच होती है 50 हर्ट्ज होती है और इसकी अगर बात करें तो ये 25 से 45 हर्ट्ज के दरमियान होती है। अब पिच क्यों इनकी हाई होती है, यहाँ पर रीजन वही है कि सेमिलुनर वेव्स आर टॉट, सेमिलुनर वेव्स आर टॉट कॉन्फ़िगरेशन हम कहते हैं कि टाइट, आप टाइट इसको ले लो, ठीक है, टाइट की मीनिंग में ले लो, सब स्टीफन कह सकते हो आप। इज मोर ऑफ द फ्रीक्वेंसी पिच एंड शॉर्ट ऑफ द ड्यूरेशन, सो दैट्स व्हाई सेमिलुनर वेव जो है वो ज्यादा टॉट होती है एज कंपेयर टू द एवी वेव्स, जिसकी वजह से जो हमें फ्रीक्वेंसी जो है वो ज्यादा सुनाई देती है। अब अस्कल्टेशन ऑफ द हार्ट पे आ जाओ, अस्कल्टेशन ऑफ S2, व्हाट इज अस्कल्टेशन ऑफ S2, ठीक है। S2 की बेस्ट अस्कल्टेशन साइट कौन सी है, तो अगर मैं यहाँ पर डायग्राम बनाऊं तो ये हमारा स्टर्नम हो गया, ठीक है, और ये हमारी स्पेसिस होगी डिफरेंट, क्योंकि मुझे इतनी ज्यादा बनाने की जरूरत नहीं, ऊपर ही होते हैं। तो दिस इज सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। A2 जो है वो सुनाई देता है हमें एट राइट पैरास्टर्नल एरिया एंड सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस इधर, ठीक है, A2, ठीक है। और हमें पल्मोनरी जो कि P2 कंपोनेंट है वो कहां पर सुनाई देता है, वो हमें सुनाई देता है लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर ऑफ द राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं वो ये हैं कि जो A2 है वो बेस्ट तो यहाँ पर हमें सुनने को मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर। लेकिन अगर हम यहाँ पर इसके बिल्कुल पैरेलल लाइन ड्रा करें तो वो स्टडीज कहती हैं कि A2 जो है वो आपको एपेक्स बीट पर भी सुनने को मिलता है,
यहाँ पर जहां पर मेट्रोल एरिया था, ठीक है। P2 जो है, P2 जो है वो हमें सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर सुनने को मिलता है। क्यों? क्योंकि मैंने पहले बताया, ऊपर शायद मैंने बता चुका हूँ कि जो P2 जो है वो डिले के साथ क्लोज होता है, क्योंकि पल्मोनरी वेसल्स में रेजिस्टेंस नहीं होती एज कंपेयर टू द सिस्टमिक सर्कुलेशन। तो A2 जो है S2 कंपोनेंट ऑफ A2 कंपोनेंट ऑफ S2 जो है वो अर्ली क्लोज होती है एज कंपेयर टू द P2 कंपोनेंट ऑफ द S2। तो ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, तो P2 इज नॉट हियर एट द अदर एरियाज if here then there will be a pathology। P2 सिर्फ और सिर्फ सेकंड इंटरकोस्टल एरिया ऑफ द लेफ्ट पेरास्टर्नल बॉर्डर वहां पर सुनाई देता है, और अगर आपको कहीं और सुनाई दे रहा है तो दैट मीन्स के वो एक पैथोलॉजी है, नॉट अ फिजियोलॉजिकल साउंड, ठीक है। अब आ जाओ स्प्लिटिंग ऑफ द S2। व्हाट इज स्प्लिटिंग ऑफ S2? तो जैसे स्प्लिटिंग ऑफ S1 थी, इसी तरह स्प्लिटिंग ऑफ S2 है, लेकिन स्प्लिटिंग ऑफ S2 ज्यादा मैटर करती है S2 की। स्प्लिटिंग ऑफ द साउंड, सॉरी स्प्लिटिंग S2 ही कही जा रहा हूँ उसको मैं, S2 है, तो S2 की स्प्लिटिंग जो है वो मैटर करती है एज कंपेयर टू द S1। लेकिन इंटेंसिटी की बात करें तो इंटेंसिटी जो है मैटर करती है S1 की, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि स्प्लिटिंग ऑफ द S2 इज हियर एट पल्मोनरी एरिया। पल्मोनरी एरिया वाई? क्योंकि पल्मोनरी एरिया पर जो है वो A2 कंपोनेंट वो भी सुनाई देगा। अगर हम A2 कंपोनेंट को खाली राइट एक्सटर्नल एरिया पे सुन तो हमें पल्मोनरी वेव्स, पल्मोनरी क्या कंपोनेंट की आवाज नहीं देगी, ठीक है। इस वजह से जहां पर जो वेव स्लोली क्लोज होती है वहां पर हम उसको अस्कल्टेट करते हैं, फिर हमें स्प्लिटिंग सुनाई देती है अच्छे से, ठीक है। अगर हम A2 कंपोनेंट पर हमें देख लेंगे, सुनेंगे अस्कल्टेट करेंगे तो हमें वहां पर सिर्फ A2 कंपोनेंट सुनाई देगा, P2 कंपोनेंट सुनाई नहीं देगा। So that's why if your examiner asks you a question that where is the physiological splitting of S2 here best, then your answer will be left parasternal border at second intercostal space। MCQs भी हो सकता है, लेकिन ये एक वाइवा क्वेश्चन भी हो सकता है, OSC, जिसको हम OSCE कहते हैं, ठीक है। अब आ जाओ स्प्लिटिंग ऑफ S2। व्हाट इज स्प्लिटिंग ऑफ S2? फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग पर हम पहले बात करते हैं। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S2। तो A2 कंपोनेंट प्रोड्यूस साउंड अर्लियर, जैसे मैंने बात की, ठीक है। A2 जो है वो अर्लियर होता है। क्यों अर्लियर होता है? क्योंकि रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो है वो ज्यादा होती है सिस्टमिक सर्कुलेशन में, अर्लियर साउंड है। और जो P2 है वो डिले है, क्योंकि रेजिस्टेंस टू द फॉरवर्ड फ्लो इन द पल्मोनरी सर्कुलेशन वो बहुत कम होती है, ठीक है। ये मैंने बता दी। और इस पूरे को हम जो कहते हैं रेजिस्टेंस कहते हैं, इसको हम इम्पीडेंस कहते हैं, ठीक है ना, इम्पीडेंस ऑफ द फॉरवर्ड फ्लो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन की बात हो रही है। क्या होता है कि आपके जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है, जो आपका चेस्ट का, यहाँ पर मेन पॉइंट्स लिखूंगा मैं। पहली बात, जब आप सांस लेते हो होता क्या है कि आपका इंट्राथोरेसिक प्रेशर जो है वो कम हो जाता है, ड्रॉप हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि दैट विल लीड टू इंक्रीज वेनस रिटर्न, ठीक है, इंक्रीज वेनस रिटर्न। जब वेनस रिटर्न इंक्रीज होता है तो जारी बात है ये राइट वेंट्रिकल की बात हो रही है, वेनस रिटर्न तो वहां पर आना ना, राइट आर्टरिया में और आर्टरिया से वेंट्रिकल में। जब वेनस रिटर्न इंक्रीज होता है तो दैट मींस के इंक्रीज राइट वेंट्रिकुलर फीलिंग, ठीक है। और जब इंक्रीज राइट फीलिंग होती है तो दैट मींस के आरवी स्ट्रोक वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हो गया है। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या था? स्ट्रोक वॉल्यूम वही था ना जो हमने इजेक्ट करना होता है आगे पल्मोनरी ट्रंक में। राइट वेंट्रिकल की बात हो रही है तो मैं यहाँ पर पल्मोनरी ट्रंक की बात करूंगा, ठीक है। स्ट्रोक वॉल्यूम होता है जो ब्लड हमने पुश करना है आगे पल्मोनरी ट्रंक में, ठीक है। तो डेट इज, अगर वॉल्यूम ज्यादा है तो डेट मीन्स के उसको पंप करने में टाइम भी ज्यादा लगेगा, तो इंक्रीज इजेक्शन टाइम। जब इजेक्शन टाइम इंक्रीज होगा तो डेट मीन्स आपको सब जारी पता है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन चाहे वो राइट साइड की है चाहे वो लेफ्ट साइड की है, होती साइमल्टेनियसली है, लेकिन उनकी ड्यूरेशन में थोड़ा सा फर्क होता है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल में होता ही है कि वो जरा जल्दी कर देता है क्लिक को, लेकिन राइट वेंट्रिकल में होता ही है कि जारी बात है वेनस रिटर्न आना होता है ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। तो ड्यूरिंग एक्सपायरेशन जब वेनस रिटर्न आता है तो ब्लड वॉल्यूम ज्यादा हो जाता है एज कंपेयर टू द लेफ्ट वेंट्रिकल, जिसकी वजह से जो उसको पुश करने में ज्यादा टाइम लगता है एज कंपेयर टू द लेफ्ट वेंट्रिकल, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल है वो इजीली और जल्दी पुश कर देता है ब्लड को, जिसकी वजह से जो है वो अर्लियर क्लोज होती हैं A2 एज कंपेयर टू द P2। अब P2 ने जारी बात है जब सारा ब्लड इंस्पायरेशन के दौरान या एक्सपायरेशन के दौरान जब सारा ब्लड जाएगा तभी ये वेव्स क्लोज होंगी। होप सो ये पॉइंट समझ आ गया होगा।
तो डिक्रीज पल्मोनरी इम्पीडेंस की वजह से होता है, ऊपर मैं बात कर चुका हूँ। अगर पल्मोनरी इम्पीडेंस, जो पल्मोनरी रेजिस्टेंस है वो कम होगी, तो ज़ाहिर बात है कि आपका जो P2 कंपोनेंट है वो आपका जो है वो लेट होगा। अगर मैं यहाँ पर एक सिंपल सी बात करूँ, तो ये एक पॉइंट है, ये A2 कंपोनेंट है, ठीक है, और ये P2 कंपोनेंट है। अगर नॉर्मल की बात करूँ, तो नॉर्मल में क्या होता है कि नॉर्मल ऑन इंस्पायरेशन, ठीक है, तो ये जो डिले है थोड़ा सा आपको P2 आपको यहाँ पर नजर आएगा। क्या क्यों नजर आएगा? मैंने पहली बात बता दी कि इंपीडेंस डिक्रीज होता है, रेजिस्टेंस कम होता है, एक वेनस रिटर्न ज्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से एक, फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल ही दे देता हूँ यहाँ पर, ये एक बड़ी टैंकी है और एक ये छोटी टैंकी है। बताओ किस में से पानी ज्यादा जल्दी खत्म हो जाएगा? ये A2 ले लेता हूँ और ये मैं P2 ले लेता हूँ। जाहिर बात है कि A2 से कम हो जाएगा, P2 जो है उसमें कम, उसमें ज्यादा टाइम लगेगा। तो जाहिर बात है जो सी टैंकी जो है वाटर का टैंक है, जो सबसे पहले खाली होगा हम उसको क्लोज करेंगे, ठीक है ना। तो यही बात बताना चाह रहा हूँ कि A2 जो है वो अर्लियर क्लोज हो जाएगा एज कम्पेयर टू द P2। होप्स ओके, समझ आ गई होगी इस पॉइंट की, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, अगर हम साउंड की बात करें, तो S1 है और यहाँ पर S2 है। यहाँ पर हमें सुनने को मिलता है लब डब, ठीक है। लेकिन स्प्लिटिंग की बात करें, फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में क्या होता है कि अगर S1 है और S2 है, आपको लब साउंड सुनने को मिलता है, लेकिन अगर आप गौर करोगे ना, तो ये डब की बजाय आपको ड्रब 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 इस तरह करके सुनने को मिलेगा। यहाँ पर अगर मैं लिखता हूँ DR, मैंने R का इजाफा कर दिया इसमें, ड्रब, ठीक है। जब आप S2 को अस्कल्टेट करोगे, कहाँ पर करोगे? बेस्ट एरिया, पल्मोनरी एरिया, कौन सा? लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर एट द सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। ये थी फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, ठीक है। अब ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होता है? इंस्पायरेशन की बात कर ली हमने, अब ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होता है? ये दोनों पॉइंट्स याद रखने हैं। होता है ना, डॉक्टर जब पूछते हैं कि सांस अंदर लो तब भी अस्कल्टेट करते हैं, कहते हैं कि सांस बाहर निकालो तब भी वो एक डिफरेंट पैरामीटर को लेके अस्कल्टेट करते हैं। अब एक्सपायरेशन में क्या होता है? एक्सपायरेशन में होता ये है कि जब बंदा एक्सपायर करता है तो इंट्राथोरेसिक प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। इंट्राथोरेसिक प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। और होता क्या है कि जब इंक्रीज हो जाता है तो वो जो हमारे जो ब्लड वेसल्स होती है ना लंग्स में, वो कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, ठीक है। ड्यूरिंग एक्सपायरेशन इंट्राथोरेसिक प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है, थोरेसिक प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। जो हमारा ब्लड वेसल्स होता है, ब्लड कैपिलरीज होती हैं लंग्स में, वो कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, कंस्ट्रिक्ट ब्लड वेसल्स इन लंग्स। तो जाहिर बात है जब लंग की ब्लड वेसल कंस्ट्रिक्ट हो गई है तो दैट मींस कि वहां पर रेजिस्टेंस पैदा हो गई है, रेजिस्टेंस पैदा हो गया है। दैट मींस के इंक्रीज इंपीडेंस ऑफ द पल्मोनरी सर्कुलेशन हो गई है। जब इंक्रीज इंपीडेंस ऑफ द सर्कुलेशन हो गई है तो दैट आल्सो मींस कि आपको जो ड्यूरिंग द एक्सपायरेशन है, वो आपको जो साउंड A2 कंपोनेंट है, सॉरी P2 कंपोनेंट है, वो अर्ली क्लोज हो जाएगा एज कंपेयर टू द A2, ठीक है। ये आप कह सकते हो कि बिल्कुल साथ साथ A2 और P2 हैं जो दोनों एक साथ ही क्लोज हो जाएंगे, अगर आप आसान वर्डिंग में समझो। तो जब A2 और P2 एक साथ इकट्ठे क्लोज होंगे तो होगा क्या? होगा ये कि आपको जो ये लब लब ड्रब ड्रब सुनने की आवाज आती है, ये आपको सिंपल डब की आवाज सुनाई देगी। तो दैट्स वाई अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए एट विच फेज you had S2 physiological splitting most bestest at the area of second intercostal space of the left parasternal border, तो आपने आंसर देना ड्यूरिंग द इंस्पायरेशन। इंस्पायरेशन के दौरान आप फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग को सुन सकते हो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, क्योंकि एक्सपायरेशन में थोरेसिक प्रेशर जो है वो इंट्राथोरेसिक प्रेशर वो इंक्रीज हो जाता है, ब्लड वेसल जो पल्मोनरी वो कंस्ट्रिक्ट कर जाती है। दैट आल्सो मींस द रेजिस्टेंस इन द पल्मोनरी सर्कुलेशन इज इंक्रीज, दैट इज कॉल्ड इंपीडेंस। जब इंपीडेंस इंक्रीज हो जाएगा तो जारी बात है एरोटिक वेव्स को भी, जो एरोटिक वेव जो सॉरी पल्मोनरी वेव जो है वो भी जल्दी क्लोज होंगी एरोटिक के साथ ही, ठीक है। अब आ जाओ वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2। व्हाट इज वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2? तो बोथ A2 एंड P2 आर वाइड, दोनों वाइड अपार्ट होते हैं, ये पैथोलॉजिकल कंडीशंस है। यहाँ पर जो बात याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि बोथ A2 एंड P2 आर वाइड अपार्ट। फॉर एग्जांपल ये दो, एक नॉर्मल A2 P2 था, होता क्या वाइड में? वाइड में ये होता है कि A2 ये होता है और P2 ये होता है, वाइड हो जाते हैं, ठीक है। दैट इवन ड्यूरिंग एक्सपायरेशन, एक्सपायरेशन के दौरान भी ये दोनों वाइड अपार्ट होते हैं, इंस्पायरेशन में भी वाइड अपार्ट होते हैं और एक्सपायरेशन के दौरान भी ये वाइड अपार्ट होते हैं, ठीक है ना। तो जो स्प्लिटिंग विल बी हियर्ड, जो हमें स्प्लिटिंग सुनाई देती है, इट इज ड्यू टू द एनी पैथोलॉजिकल रीजन। अगर मैं यहाँ पर इंस्पायरेशन की बात करूं
इंस्पायरेशन, यहाँ पर एक्सपायरेशन। तो होता क्या है कि लब साउंड थे, ठीक है। तो यहाँ पर लब तो हमें सुनाई देता है, समझ इसकी तो कहानी नहीं हम करें, ठीक है ना। इंस्पायरेशन में क्या होता है कि हमें ये सुनाई देता है ड्रब, ठीक है, लब ड्रब। लेकिन एक्सपायरेशन में क्या होता है, एक्सपायरेशन में हमें ये लब ड्रब, ठीक है। इसको हम कहते हैं वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2 कंपोनेंट। ड्यूरिंग इंस्पायरेशन हमें सुनाई तो देता है ड्रब, लेकिन ड्यूरिंग एक्सपायरेशन ये ज्यादा स्प्लिटिंग होती है, ठीक है। तो इंस्पायरेशन में हमें सुनाई देता है लब ड्रब, लेकिन एक्सपायरेशन में हमें सुनाई देता है लब ड्रब। ये इसको मैं थोड़ा वाइड कर देता हूँ, लब ड्रब इस तरह, लब ड्रब इस तरह, लब ड्रब, ठीक है। इस तरह हमें ये साउंड सुनाई देता है। हंसना नहीं है मेरे लब ड्रब पे। अच्छा, इसकी काजिज क्या है? व्हाट आर द काजिज ऑफ द वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2? तो इसकी काजिज हैं पैथोलॉजिकल डिले ऑफ P2। अगर आप एक वर्ड में बताना चाहो तो दैट इज पैथोलॉजिकल डिले ऑफ P2। अब पैथोलॉजिकल डिले ऑफ P2 कब होगा? तो पैथोलॉजिकल डिले कब होता है? ऑनसेट ऑफ द राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन इज डिलेड। कब? ऑनसेट ऑफ द राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन इज डिलेड। हमें राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन डिले कब नजर आती है? तो क्लासिकल एग्जांपल राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में। अब राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में होता क्या है कि राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक है, ठीक है, उसने राइट वेंट्रिकल को सप्लाई नहीं करना। जब राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगा ना, तो उसकी जो इंपल्स है वो फिर राइट वेंट्रिकल से आएंगी। तो जारी बात है, जब राइट वेंट्रिकल जो है वो जब अपना काम कर लेगा, तभी वो अगले को अपना काम देगा, अपनी या कोई चीज जो उसको चाहिए वो देगा। तो दैट्स वाई कि जब लेफ्ट वेंट्रिकल अपना काम कर लेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल जब काम करेगा तो होगा क्या कि पैरोटिक वेव जो है वो अर्ली क्लोज हो जाएंगी एज कम्पेयर टू लेफ्ट, सॉरी, राइट वेंट्रिकल। तो राइट वेंट्रिकल को जब वो अपनी इंपल्स देगा, फिर जाकर वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर जाकर कहीं पल्मोनरी वेव जो है क्लोज होगी। तो दैट इज पैथोलॉजिकल डिले ऑफ P2। तो ये क्लासिकल फाइंडिंग हमें देखने को मिलती है राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो हमें देखने को मिलता है राइट वेंट्रिकल डिसफंक्शन। राइट वेंट्रिकल डिसफंक्शन, अगर राइट वेंट्रिकल का अगर किसी को मायोकार्डियल फंक्शन हो जाए तो MI, जो कि बहुत रेयर है मायोकार्डियल फंक्शन राइट वेंट्रिकल में होना, लेकिन अगर किसी को हो जाए तो उसमें हमें पैथोलॉजिकल डिले ऑफ द P2 देखने को मिलता है, P2 कंपोनेंट ऑफ द S2, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो पल्मोनरी वेव स्टीनोसिस। पल्मोनरी वेव स्टीनोसिस, स्टीनोसिस ऐसे मैंने कल भी एग्जांपल दी है अच्छी सी कि आपने इनको कैसे याद रखना है, रिजेटेशन को और स्टीनोसिस को। स्टीनोसिस ऐसे स्टार्ट हो रहा है तो ऐसे मुराद स्ट्रेट फॉरवर्ड फ्लो, ठीक है। और रिजेट से आर से स्टार्ट हो रहा है तो दैट मींस रिवर्स, ठीक है। तो पल्मोनरी रिजेटेशन से मुराद के बैकफ्लो ऑफ द ब्लड एंड स्टीनोसिस से मुराद फॉरवर्ड फ्लो ऑफ द ब्लड, ठीक है। पल्मोनरी वेव स्टीनोसिस में होता ये है कि जो आर्टरिया से ब्लड है, जो कि वेंट्रिकल, जो राइट वेंट्रिकल में ब्लड है, वो वेंट्रिकल से राइट, सॉरी, पल्मोनरी ट्रैक में नहीं जा पाता, ठीक है ना। तो फॉरवर्ड फ्लो ये होता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो ब्लड वॉल्यूम है वो इंक्रीज रहता है। जब ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज रहता है तो मैंने पहले बताया कि एक ज्यादा टाइम, अगर ब्लड वॉल्यूम ज्यादा होगा तो इजेक्शन टाइम ज्यादा चाहिए होगा उस ब्लड को पंप करने में। तो जब इजेक्शन टाइम ज्यादा लगेगा तो दैट मीन्स के यहाँ P2 की कोलेयर पे, पल्मोनरी जो वेव है उनकी कोलेयर पे एक डिले या एक ज्यादा टाइम लगेगा उनको क्लोज होने में। तो पल्मोनरी वेव स्टीनोसिस में हमें ये क्लासिकल एग्जांपल देखने को मिलती है। उसके बाद पैथोलॉजिकल डिले ऑफ द P2 की बात होगी। अब पैथोलॉजिकल अर्ली क्लोजर ऑफ A2 की बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर बहुत ज्यादा A2 तो पहले ही अर्ली क्लोज होता है, लेकिन उससे भी कम समय, कम टाइम में क्लोज हो रहा है, तो उसकी क्या रीजन है? उसकी रीजन ये है कि मिट्रल वेव रिजर्टेशन, मिट्रल वेव रिजर्टेशन, ठीक है। बैक फ्लो ऑफ द ब्लड, आर्टरिया से जो दोबारा आपका ब्लड जो है वो, सॉरी, रीजर से कह रहा हूँ कि जो आर्टरिया है वहां से ब्लड बैक फ्लो होता है, जिसकी वजह से जो वो A2 जो है वो अर्ली आपका क्लोज होता है, ठीक है। उसके बाद वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, लेफ्ट टू राइट शंट की बात हो रही है। फॉर एग्जांपल अगर लेफ्ट से, ये हमारे दो चैम्बर है, ठीक है, यहाँ से ब्लड जो है वो आ रहा है राइट में, तो सारी बात है वेनस रिटर्न का भी ब्लड आ रहा है, ठीक है, वेनस रिटर्न का ब्लड भी आ रहा है और वेंट्रिकल का जो ब्लड है वो भी मिक्स हो रहा है। यहाँ पर वेंट्रिकल का जो ब्लड है वो कम हो रहा है, ब्लड कम होगा तो होगा क्या कि इजेक्शन जल्दी हो जाएगी, इजेक्शन जल्दी हो जाएगी तो दैट मींस के A2 कंपोनेंट है वो अर्ली क्लोज हो जाएगा एज कम्पेयर टू द पल्मोनरी कंपोनेंट। और यहाँ पर ब्लड ज्यादा हो जाएगा तो पल्मोनरी कंपोनेंट और डिले हो जाएगा। तो ये क्लासिकल एग्जांपल हमें VSD जो है उसमें भी हमें अर्ली क्लोजर ऑफ द A2 देखने को मिलता है। उसके बाद आ जाओ तो वॉल्फ पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम में। वॉल्फ पार्किंसन व्हाइट सिंड्रोम में पिछली वीडियो में बताया कि क्यों होता है। ये लेफ्ट चैम्बर में लेटरल वाल पर एक बंडल ऑफ कैंट, एक एबनॉर्मल पेस मेकर क्रिएट होता है, जिसकी वजह से जो आपकी वेंट्रिकल की कॉन्ट्रैक्शन है वो इरेगुलर होती है। तो उसमें भी हमें देखने को मिलता है प्री एक्साइटेशन ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल होती है, जिसकी वजह से जो जो ब्लड होता है वेंट्रिकल से वो
आडोटा में क्विकली जाता है, जिसमें हमें ये देखने को मिलता है। उसके बाद आ जाओ वाइड स्प्लिटिंग भी होगी। अब आ जाओ फिक्स्ड स्प्लिटिंग। व्हाट इज फिक्स्ड स्प्लिटिंग? व्हाट इज फिक्स्ड स्प्लिटिंग? इट इज वाइड एंड फिक्स्ड। वाइड स्प्लिटिंग में हमने ये देखा कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, अगर मैं इंस्पायरेशन की बात करूं तो ये लब ड्रब था, लब ड्रब था, ठीक है। लेकिन एक्सपायरेशन के दौरान लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब, ठीक है। लेकिन फिक्स्ड में क्या होता है कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में दोनों में लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब इस तरह की आवाज सुनाई देगी हमें, ठीक है। तो यहां पर कहना क्या चाह रहा हूं कि इट इज वाइड एंड फिक्स्ड। पहली बात इट इज वाइड, और दूसरी बात कि ये फिक्स होती है एक्सपायरेशन के दौरान भी और इंस्पायरेशन के दौरान भी। अगर मैं यहाँ पर एक एग्जांपल, दोनों की एग्जांपल लिख दूं, इंस्पायरेशन की भी और एक्सपायरेशन की भी, तो लब ड्रब, इनफ, लब ड्रब, ठीक है। तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन हमें लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब ये सुनाई देने को मिलता है, ठीक है ना। तो अगर आपको अस्कल्टेट करने का मौका मिल जाए, तो अगर इस तरह की आवाज सुनाई दे आपको लब ड्रब, तो डेट इज वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2। और अगर आपको अस्कल्टेट करते वक्त ये सुनाई दे लब ड्रब लब ड्रब लब ड्रब, डेट इज फिक्स्ड एंड वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2। होप सो के समझ आ गई होगी। अच्छा, इसकी कादिर क्या है? व्हाट आर द कादिर ऑफ द फिक्स्ड एंड वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S2? तो सबसे पहले तो आर्ट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है, आर्ट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। अब होता क्या है कि आर्ट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में ये होता है कि लेफ्ट टू राइट की बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये हमारा ऊपर आर्टरी है और यहाँ पर ये सेप्टल डिफेक्ट है। लेफ्ट से जब राइट में आएगा ब्लड होगा क्या होगा, ये कि यहाँ पर वेनस रिटर्न भी आ रहा है, ठीक है, वहां पर भी ब्लड ज्यादा आ रहा है, और ये जो राइट सॉरी लेफ्ट आर्टरी है वहां से भी ब्लड इसमें आ रहा है। तो डेट मीन्स कि यहाँ पर ब्लड ज्यादा है। अगर ब्लड यहाँ पर ज्यादा है तो यहाँ पर इजेक्शन टाइम भी ज्यादा देखने को मिलेगा, और अगर इजेक्शन टाइम हमें ज्यादा देखने को मिलेगा तो डेट मीन्स के पल्मोनरी वेव जो है वो डिले के साथ क्लोज होगी एज कम्पेयर टू द अरोटिक वेव, ठीक है। आर्टियल सेप्टल डिफेक्ट में ये होता है, सिर्फ आर्टिकल सेप्टल डिफेक्ट इसकी एक काज है। उसके बाद आ जाओ तो लास्ट बट नॉट द लीस्ट वो है पैराडॉक्सिकल रिवर्स स्प्लिटिंग। ये फोर्थ है, पैराडॉक्सिकल रिवर्स स्प्लिटिंग। इसमें होता क्या, फॉर एग्जांपल सब मैंने पहले बात की कि जो कंपोनेंट है वो हमें पहले A2 कंपोनेंट सुनाई देता है, फिर P2 कंपोनेंट सुनाई देता है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें रिवर्स हो जाता है स्प्लिटिंग। पहले हमें P2 सुनाई देता है, फिर हमें A2 सुनाई देता है, ठीक है। अगर मैं नॉर्मल की बात करूं तो नॉर्मल ये था A2 P2, और इसमें क्या होता है, इसमें होता ये है कि ये मैं इसको एक रंग ही दे देता हूँ ताकि समझ आ जाए। P2 जो है वो अर्ली सुनाई देता है और A2 है वो डिले के साथ आपको सुनाई देता है, ठीक है। तो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग क्या है, जिसमें अरोटिक वेव्स क्लोजर इज टू मच डिले, अरोटिक वेव क्लोजर बहुत डिले के साथ बंद होती है, दैट P2 क्लोज अर्लियर, ठीक है। ड्यूरिंग इंस्पायरेशन द S2 कैन नॉट स्प्लिट लाइक अबव सिनेरियोस। इंस्पायरेशन के दौरान हमें स्प्लिटिंग सुनाई देती है। मैंने पहले बताया कि अगर आपने स्प्लिटिंग सुननी है S2 की तो आपको बेस्ट कब सुनाई देती है, कौन से मैकेनिकल प्रोसेस ऑफ द ब्रीथिंग में सुनाई देती है, तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। लेकिन यहाँ पर काया उल्टी है, यहाँ पर ये कह रहा है कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन द S2 कैन नॉट स्प्लिट लाइक द अबव सिनेरियोस। ये बात याद रखनी है पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग की, कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन द S2 splitting cannot be heard at all। सिंपल सी बात है। अब एक्सपायरेशन और इंस्पायरेशन में क्या होता है, उसमें हमने देखा कि लब ड्रब, ठीक है, ये नॉर्मल स्प्लिटिंग थी, लब ड्रब, ठीक है, फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। अब होता क्या है इसमें, यहाँ पर अगर मैं इंस्पायरेशन लिखूं, इंस्पायरेशन और यहाँ पर एक्सपायरेशन, तो इंस्पायरेशन में क्योंकि स्प्लिटिंग हमें सुनने को नहीं मिलती, तो यहाँ पर हमें जो साउंड मिलेगा, सुनने को मिलेगा वो लब डब मिलेगा, और एक्सपायरेशन में हमें सुनने को मिलेगा लब ड्रब। फिजियोलॉजिकल में क्या होता है कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन हमें लब ड्रब सुनने को मिलता है, एक्सपायरेशन में हमें लब डब। लेकिन पैराडॉक्सिकल रिवर्स स्प्लिटिंग में क्या होता है कि इंस्पायरेशन में हमें सुनाई देता है लब डब, ठीक है, और एक्सपायरेशन के दौरान हमें सुनाई देता है लब ड्रब। तो अगर जब आप अपने पेशेंट को एग्जामिन करो कि वो एक्सपायरेशन के दौरान लब ड्रब की आवाज निकाल रहा है, तो दैट मींस कि उसे पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग ऑफ द S2 कंपोनेंट है। इसकी कॉजेज क्या है, इसकी कॉजेज ये है कि ड्यू टू द पैथोलॉजिकल डिले इन क्लोजर ऑफ द A2, पैथोलॉजिकल डिले ऑफ A2 का डिले कब होता है, तो यहाँ पर एक क्लासिकल एग्जांपल है वो ऑराटिक वेव स्टेनोसिस में।
ठीक है। अरोटिक वेव स्टेनोसिस में होता है ये कि जो आर्टरियस अरोटा से ब्लड है वो रिवर्स जाएगा वेंट्रिकल में, तो वेंट्रिकल में जब जाएगा तो होगा क्या, होगा ये कि उसको वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, जब वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा दैट मींस कि इजेक्शन टाइम इंक्रीज हो जाएगा, और इजेक्शन टाइम इंक्रीज हो गया तो दैट आल्सो मींस कि आपकी जो अरोटिक वेव्स हैं वो डिले के साथ क्लोज होंगी, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव लेफ्ट वेंट्रिकल, हाइपरट्रोफिक ऑब्स्ट्रक्टिव लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। और उसके बाद आ जाओ तो लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक, अगर लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाए तो इसको सप्लाई करता है राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक, और वो तब करेगा जब वो अपना काम खत्म कर चुका होगा। जाहिर बात है अगर मुझे आप कहोगे कि भाई मेरा ये काम है ये कर दो, और अगर मेरा भी वही सेम काम हुआ तो डेट्स वाई कि पहले मैं अपना काम खत्म करूंगा उसके बाद उसको करूंगा। तो डेट्स वाई कि अगर लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाए तो सबसे पहले अपना राइट वेंट्रिकल जो है वो अपना काम मुकम्मल करेगा, उसके बाद जो वो इंपल्स है वो लेफ्ट वेंट्रिकल को देगा, तो डेट इज आल्सो क्लासिकल एग्जांपल ऑफ डिलेड A2 प्लेयर, ठीक है। उसके बाद आ जाओ तो मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट इज लेफ्ट वेंट्रिकल इस्कीमिया, और ये अबाउट 95 या 90% पेशेंट्स में जो हार्ट अटैक होते हैं वो लेफ्ट वेंट्रिकल इस्कीमिया की वजह से होता है, और मोस्ट कॉमन एफिलिएटेड आर्टरी जो वो है लेफ्ट डिसेंडिंग आर्टरी है, और वो हमारे वेंट्रल एरिया या आप कह सकते हैं इंटीरियर एरिया ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल को सप्लाई करती है, ठीक है। ये था स्प्लिटिंग ऑफ द साउंड। अब आ जाओ इंटेंसिटी ऑफ S2 साउंड। सॉफ्ट की बात कर लेते हैं हम, ठीक है। सॉफ्ट S2 और हार्ड और लाउड S2 की बात करते हैं। सॉफ्ट S2 में कब सुनने को मिलता है, पल्मोनरी वेव स्टेनोसिस में, ठीक है, पल्मोनरी वेव स्टेनोसिस में। उसके बाद अगर सॉफ्ट A2 की बात, सॉरी मैं यहाँ पर A2 की बात कर लेता हूँ, मैं ये यहाँ पर सॉफ्ट P2 कंपोनेंट की बात करता हूँ और यहाँ सॉफ्ट A2 कंपोनेंट की बात करता हूँ, दोनों फिर हार्ड की हार्ड की भी बात कर लेंगे। पल्मोनरी वेव स्टेनोसिस, जारी बात है P2 की बात हो रही है तो यहाँ पर पल्मोनरी वेव स्टेनोसिस ही होगा, ठीक है। यहाँ पर A2 की बात हो रही है तो डेट मींस कि यहाँ पर ओरोटिक वेव स्टेनोसिस होगा, ठीक है। उसके बाद हमें जो है सुनाई देने को मिलता है ओरोटिक वेव रिजेक्टेशन में, ठीक है। उसके बाद हमें मिट्रल वेव रिजेक्टेशन में भी हमें सॉफ्ट A2 सुनने को मिलता है, ठीक है। और अब लाउडर की बात आ जाए तो लाउडर अगर हम बात करें P2 और लाउडर A2, तो लाउडर कब वो सुनाई देगा, जब रेजिस्टेंस ज्यादा होगी रिस्पेक्टिव कंपार्टमेंट में, दैट मींस के पल्मोनरी ट्रंक में और रोटा की बात A2 की बात करें तो रोटा में, तो ये कब होगी, जब सिस्टमिक रेजिस्टेंस ज्यादा होगी। अगर सिस्टमिक रेजिस्टेंस ज्यादा होगी तो दैट मींस के कोलायर ऑफ द A2 वो रैपिड होगी और हमें अच्छा खासा साउंड सुनाई देगा। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि इन सिस्टमिक हाइपरटेंशन जो आपको अगर A2 कंपोनेंट सुनाई देगा तो दैट मींस कि उसको सिस्टमिक हाइपरटेंशन है, और अगर पल्मोनरी हाइपरटेंशन हुआ तो आपको लाउडर साउंड, जो लाउडर P2 कंपोनेंट है वो सुनाई देगा। इसकी बेस्ट साइड है P2 कंपोनेंट की, वो पल्मोनरी एरिया है, दैट इज लेफ्ट पैरास्टर्नल बॉर्डर ऑफ द सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, लेकिन अगर आपने फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग सुनी है तो वो भी बेस्ट वही है, ठीक है। होप सो ये थी आज की वीडियो, होप सो कि ये सारे पॉइंट्स समझ आ गए होंगे। तो अब जो हमारी वीडियोस रह गई वो S3 S4 पर रह गई हैं, और वो मेरा ख्याल एक वीडियो में कवर हो जाएगा सारा, और उसके बाद कुछ मेन पॉइंट्स होंगे, और ये जो जितनी भी मैंने डिजीज बताई हैं, ठीक है, डिफरेंट सिनेरियो से लेकर के लाउडर में कौन सी डिजीज होती है, सॉफ्ट में क्या होती है, ठीक है, स्प्लिटिंग में वाइट स्प्लिटिंग में कौन कौन सी डिजीज होती है, तो इनके ऊपर मैं या तो एक अलग से वीडियो बना दूंगा या तो मैं इनके बारे में पॉइंट्स लिख दूंगा, एक नोट से बनाकर सेंड कर दूंगा। मेरे नहीं ख्याल के एक वीडियो एक्स्ट्रा बनाने की ज़रूरत है क्योंकि मैंने सारी चीज़ें कवर कर दी हुई हैं इसमें। तो होप सो कि वीडियो की समझ आ चुकी होगी, और अगर नहीं आई हुई तो बुक को खोल लेना खुदारा। ओके, अल्लाह हाफिज़।